तो बर्गर किंग ने निकाले हैं 2 न्यू बर्गर्स, कोरियन स्पाइसी चिकन बर्गर एंड कोरियन स्पाइसी पनीर बर्गर। तो देखते हैं कैसा इसका टेस्ट है, ताकि आपको हम बता सकें कि आपको खाना चाहिए कि नहीं खाना चाहिए। तो सबसे पहले हम ट्राई करेंगे कोरियन स्पाइसी चिकन बर्गर की मील। इसमें हमें स्पाइसी बोनलेस चिकन मिल रहा है जिसमें 4 पीस है, प्लस कोरियन स्पाइसी चिकन बर्गर जिसमें चिकन पैटी मेरे को बहुत बढ़िया लग रही है, सॉसेस से भरी हुई। मेरे को तो इसका बहुत बढ़िया टेस्ट लगा और मैं रेकमेंड करूंगा कि आप एक बार कोरियन स्पाइसी चिकन बर्गर जरूर ट्राई करें। फिर बारी आती है पनीर बर्गर की। इसमें हमें मिलता है स्पाइसी पनीर बर्गर और चीज लोडेड फ्राइज प्लस पेप्सी। इसमें जो पनीर की पैटी थी वो थोड़ी कैजुअल सी थी। ये वाला बर्गर मेरे को थोड़ा ओके ओकेश लगा।